तो हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए हमारे सोलर सिस्टम के सभी प्लैनेट्स की आवाज़ें लेके आया हूँ। तो बिना देरी करते हुए आवाज़ें स्टार्ट करेंगे। और वीडियो को पूरे देखना, हो सके तो हेडफोन्स लगा के देखना, सारी आवाज़ें एकदम क्लियर सुनाई देंगी। सबसे पहले मैं आपको मरकरी की आवाज़ सुनाऊंगा, जो हमारे सोलर सिस्टम का सबसे पहला प्लैनेट है। देखो और सुनो ये मरकरी की आवाज़। तो ये थी मरकरी की आवाज़। अब मैं आपको सुनाऊंगा हमारे प्लैनेट वीनस की आवाज़, जो कि सोलर सिस्टम का सेकंड प्लैनेट है। तो ये थी सोलर सिस्टम का सेकंड प्लेनेट वीनस की आवाज। अब मैं आपको हमारे प्लेनेट अर्थ की आवाज सुनाऊंगा, जिसपे हम रहते हैं। अब ये थी अर्थ की आवाज। तो आपने सोचा होगा कि अर्थ की आवाज क्या है, इंसानों की जाएगी स्पेस में? नहीं, अर्थ की ये आवाज है असली में, जो स्पेस से सुनाई देती है। अब मैं आपको मार्स की आवाज सुनाऊंगा, जो कि हमारे सोलर सिस्टम का फोर्थ प्लेनेट है। ये थी हमारे सोलर सिस्टम के फोर्थ प्लेनेट मार्स की आवाज। अब मैं आपको जुपिटर की आवाज सुनाऊंगा, जो कि हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा प्लेनेट है। ये थी हमारे सोलर सिस्टम के सबसे बड़े प्लेनेट जुपिटर की आवाज। अब मैं आपको सैटर्न की आवाज सुनाऊंगा, जिसकी रिंग्स हमें आराम से क्लियरली दिखती है फोटोज में सोलर सिस्टम की। ये थी सैटर्न की आवाज। अब मैं आपको सुनाऊंगा हमारे सोलर सिस्टम के सेवेंथ प्लेनेट, जिसका नाम है यूरेनस। स्टार्ट। ये थी यूरेनस की आवाज, जो हमारे सोलर सिस्टम का सेवेंथ प्लेनेट है। अब मैं आपको नेपट्टून की आवाज सुनाऊंगा, जो हमारे सोलर सिस्टम का लास्ट प्लेनेट है। तो ये थी नेपट्टून की आवाज, जो हमारे सोलर सिस्टम का लास्ट प्लेनेट है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।